हेलो गाइस, आई एम अविनाश। आज का वीडियो कुछ इंटरेस्टिंग जरूर होने वाला है, क्योंकि गाइस हम लोग दिवाली में सारी प्रकार की फोटोका फुटाते हैं, लेकिन उस फोटोका को फुटाने के लिए हमको खरीदना पड़ता है, कीमत देना पड़ता है। लेकिन उस फोटोका को फुटाने की वजह से हमारा एनवायरमेंटल काफ़ी नुकसान होता है, जैसे एयर पोल्यूशन को। तो इसीलिए हमने सोचा क्यों नहीं एक ऐसा भी फोटोका का इस्तेमाल किया जाए दिवाली में जो कि पोल्यूशन फ्री हो। तो हमारे दिमाग में एक आइडिया आया कि पेपर फोटोका एक ऐसा चीज़ है, ना कोई पोल्यूशन क्रिएट करेगा, ना कोई कीमत के हिसाब से ज़्यादा भी हो। तो इसीलिए आज हम लोग को इस वीडियो में कुछ पेपर फोटोका बनाने वाले हैं और उस पेपर फोटोका को टेस्ट करने वाले हैं। तो चले बिना देर करते शुरू करते हैं आज का पेपर फोटोका। गाइस, पेपर फोटोका बनाने के लिए पेपर की ज़रूरत होगी, जो कि मेरा हाथ में है। और ये A4 साइज़ का दोनों पेपर है, एक रेड कलर का, एक वाइट कलर का। तो चले इस पेपर को लेके पेपर फोटोका बनाते हैं। तो गाइस, पहले मैं बैठ जाता हूँ। तो गाइस, पहले क्या करेंगे कि जो एक पेपर है उसको सिंपली ऐसे रखना है। ऊपर साइड को थोड़ा सा 3 से 4 सेंटीमीटर लेके ऐसे फोल्ड कर देना है। ठीक है, देख लो एक बार। पेपर को लेंगे, 3 से 4 सेंटीमीटर फोल्ड कर देना है। उसके बाद क्या करेंगे कि वही फोल्ड को और एक बार फोल्ड कर देना है, यानी हाफ कर देना है। इतना करने के बाद वैसे और एक बार फोल्ड करता हूँ, जो देख लो आप। और ऐसे फोल्ड करते रहेंगे जब तक हमारा पास पेपर थोड़ा सा बचने तक। ठीक है, हमारे पास अभी थोड़ा सा पेपर बच गया, तो इधर इस प्रोसेस को रखना है। अब क्या करेंगे, जो इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। ठीक है, चलिए रेड को भी करता हूँ। ऐसे हो गया हमारा जो दो। ठीक है, तो चले इसको एक एक करके टेस्ट करते हैं। गाइस, टेस्ट करने से पहले मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि इस फोटोका को आप ज़रूर दिवाली में इस्तेमाल कीजिए। ऐसे पकड़ना है, इस पोर्शन को थोड़ा सा नीचे रख के थोड़ा सा फूंक देना है। ठीक है गाइस, वक्त आ चुके हैं रेड को टेस्ट करने का। तो चलिए रेड को भी फुटाते हैं। ऐसे रखना है, थोड़ा सा फूंक देना है। ठीक है, और एक बार देखते हैं। वाव गाइस, तो चलिए इस दोनों को दो हाथ में रख के एक साथ फुटाते हैं। तो रेड को पहले हमने सेट करके लेफ्ट हाथ में और वाइट को राइट हाथ में। तो गाइस, चले इस दोनों को एक साथ फुटा कर देखते हैं कितना आवाज़ निकलता है। 1 2 3 गो। वन टू थ्री गो। वाह गाइस, इस फोटोका को फुटाकर जरूर मज़ा आ गया। गाइस, आई होप आज का वीडियो आपको मज़ा आया होगा, पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो मज़ा आए, पसंद आए, तो एक लाइक कर देना। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि इस तरह की मज़ेदार वीडियो और भी देख सकते हैं। तो गाइस, आज के लिए केवल इतना ही। फिर मिलता है एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर।